नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल गवर्नमेंट जॉब्स अलर्ट से। तो दोस्तों, आज तक आप सभी के लिए खुशखबरी लेकर आ गया हूँ कि MDL में आ चुकी है नई और भारी भर्ती। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MDL यानी कि मेगाकॉन डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड में निकली नई भर्तियों के बारे में, जिसका इस साल 2023 का नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। दोस्तों, MDL की तरफ से जो भर्ती निकाली गई है आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, आप भारत के किसी भी राज्य या जिले से तो आप सभी मेल फीमेल कैंडिडेट्स इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए आवेदन शुरू हो चुकी है और इसकी डेडलाइन है इस जॉब को अप्लाई करने की अंतिम तिथि 6 नवंबर 2023 है। तो इस जॉब के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 6 नवंबर 2023 के पहले करना होगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी की MDL में नई भर्तियों की जानकारी लेकर आए हैं, जो कि बिना एग्जाम के सीधी भर्ती है। दोस्तों, अगर आप Compressor Attendant is an offer design trade under apprenticeships at the candidate who have passed NAC in millwright mechanic or mechanic tools maintenance and work in the MDL shipbuilding industry as a compressor attendant for a minimum of 1 year may apply for the post of compressor attendant 1 year of शिपिंग से पास हैं तो आप इस जॉब की जरूर अप्लाई कीजिएगा। अगर सैलरी की बात की जाए तो लगभग 17,000 से 64,360 रुपये पर मंथ दी जाएगी। चलिए, बाकी सभी जानकारी आपको सीधा ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से देती है। MDL यानी कि मेगाकॉन डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड की तरफ से नोटिफिकेशन जारी की जा चुकी है। दोस्तों, अगर हम इस वीडियो के पदों यानी पोस्ट की बात करें तो कंप्रेसर अटेंडेंट की पोस्ट है और इसके अलावा काफ़ी सारे वैकेंसी हैं। और इसके अलावा अगर हम पदों की संख्या नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो कुल 36 पोस्ट की ये भर्तियाँ निकाली गई है। दोस्तों, ये भर्ती 22 अगस्त 2023 से 6 नवंबर 2023 तक चलेगी। तो 6 नवंबर 2023 रात के आप लगभग 12 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इस जॉब को अप्लाई करने के लिए आप भारत के किसी भी कोने से अप्लाई कर सकते हैं। इस जॉब को अप्लाई करने के लिए जो एज लिमिट है कम से कम 18 साल और अधिकतम 38 साल है। दोस्तों, इस जॉब की जो एप्लीकेशन फीस है वो 300 रुपये जनरल PWS एंड OBC कैंडिडेट्स के लिए, जिसका पेमेंट ऑनलाइन या डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से करना हो। SC ST फीमेल कैंडिडेट्स एंड एक्स सर्विसमैन पर छूट दी गई है। MDL यानी कि मेगाकॉन डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड की भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस या चयन प्रक्रिया कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट ऑन वेरिफिकेशन अथवा मैक एग्जामिनेशन के माध्यम से किया जाएगा। योग्य उम्मीदवार 22 अगस्त 2023 से 6 नवंबर 2023 के समय निर्देश अनुसार मेगाकॉन शिप बिल्डर लिमिटेड के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर ऑनलाइन एप्लीकेशन की पोर्टल के माध्यम से कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारी दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी हो, रोजाना इसी प्रकार की सरकारी जॉब से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकें। डेली गवर्नमेंट जॉब्स की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन बेल प्रेस करें ताकि अगली वीडियो और नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।